अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये शाइन गाड़ी जो है रिस्टोरेशन के लिए आई थी, रिस्टोर हो गई। कस्टमर जो है रिस्टोर करके बेचना चाह रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा फाइबर और कंप्लीट रिस्टोर हुई कलर के साथ में गाड़ी। जिस किसी को भी रिस्टोर कराना है या सेल परचेस करने का है, स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल या मैसेज करके आ सकते हैं। आईडी को ज़्यादा से ज़्यादा फॉलो करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसी कंटेंट के साथ। अस्सलाम वालेकुम।